الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم آنس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقرآن العظيم اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. آج ہم اللہ کا نام لے کر سورہ نساء کا ترجمہ اور مختصر تشریح شروع کر رہے ہیں. جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ قرآن مجید میں مکی اور مدنی صورتوں کے جو گروپ ہیں ان میں سے پہلا گروپ پانچ صورتوں پر مشتمل ہے. مکی صورت صرف سورہ فاتحہ ہے، حجم میں بہت چھوٹی، معنی میں، مفہوم میں، عظمت میں، فضیلت میں بہت بڑی. اس کے بعد چار سورتیں جو ہیں وہ مدنی ہیں، بقرہ، نساء، آل عمران اور مائدہ. اور یہ جو چار سورتیں ہیں یہ دو سورتوں کے دو جوڑوں کی شکل میں، سورۃ البقرہ، سورۃ آل عمران، یہ الزہراوین، خود حضور نے ان کو ایک نام دیا مشترک. اور ان میں جو مناسبتیں ہیں، مشابہت ہیں، وہ تفصیل کے ساتھ ہمارے ترجمے کے دوران سامنے آتے رہی ہیں. نسبت زوجیت کس اعتبار سے ہے، ایک دوسرے کی تکمیل کس پہلو سے کرتی ہیں، یہ بات بھی سامنے آئی. اب جو دو صورتیں ہیں یہ سورۃ النساء اور سورۃ المائدہ، یہ جوڑے کی شکل میں ہیں. ان میں ایک تو بڑا کنٹراسٹ نظر یہ آئے گا کہ سابقہ دو صورتوں میں پہلے حروف مقطعات اور دونوں میں پھر قرآن مجید اور کتب سماویہ کی عظمت کا بیان، جبکہ ان دونوں صورتوں میں کوئی تمہیدی اس طرح کی گفتگو نہیں ہے، براہ راست خطاب ہو رہا ہے. البتہ یہ فرق ہے وہ نسبت زوجیت کے اعتبار سے کہ سورہ نساء میں خطاب ہے یا ایھا الناس، اے لوگو، خطاب عام ہے، اور سورۃ المائدہ کا آغاز ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، وہاں خاص ہے انسانوں میں سے جو لوگ ایمان کے دعوے دار ہوں. باقی جس طرح سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران نصفین میں منقسم ہیں، اس طرح کا معاملہ ان دونوں صورتوں کا نہیں ہے. اپنے اسلوب کے اعتبار سے یہ دونوں صورتیں سورہ بقرہ کے نصف ثانی کے مشابہ ہیں، یعنی چند مضامین کی لڑیاں چل رہی ہیں لیکن آپس میں اس طرح بٹی ہوئی ہیں، گتھی ہوئی ہیں رسی کی طرح، کہ وہ نظر آئیں گی کٹواں. ایک لڑی لال ہے، ایک پیلی ہے، ایک ہری ہے، ایک نیلی ہے، لیکن جب آپ ان کو بٹ دیتے ہیں تو ایک طرف سے دیکھیں گے تو وہ کٹا پٹا رنگ نظر آئے گا، مسلسل لال نہیں نظر آئے گا، مسلسل پیلا، نہ نیلا نہ ہرا. کھول دیں گے تو معلوم ہوگا کہ وہ تو واقعتاً ایک علیحدہ لڑی ہے، ایک نیلی ہے، ایک پیلی ہے. تو وہاں تو میں نے سورہ بقرہ میں آپ کو بتایا تھا کہ چار ڈوریاں ہیں، دو کا تعلق شریعت سے، شریعت میں دو لڑیاں ہوئیں، ایک عبادات اور ایک معاملات، دو کا تعلق ہے جہاد فی سبیل اللہ سے، ایک جہاد بالمال یعنی انفاق فی سبیل اللہ،
और एक जिहाद बिन नफ्स की आखिरी शक्ल यानी किताल फी सबीलिल्लाह। ये चारों का ताना बाना सूरह बकरा के निसफ सानी में था। यहां सूरह निसा में भी आप देखेंगे कि तीन लड़ियां हैं यहां, और वो उसी तरह आपस में गुथी हुई हैं, नजर आएंगी कटवा, लेकिन अगर आप उन सबको अलहदा अलहदा कर लें तो वह अपनी जगह पर एक अलहदा मजमून बन जाएगा। लेकिन यहां पर जो खिताब है, एक लड़ी तो वो है कि जिसमें खिताब है अहले ईमान से, और वो उसी तरीके से जैसे सूरह बकरा में वही चार चीजें उसमें आएंगी, खिताल, इन्फाक और अहकाम शरीयत इबादात। लेकिन दूसरा खिताब है इसमें अहले किताब से, उसमें यह कि नसारा और यहूद दोनों गड़बड़ हैं, मिले जुले हैं। अब अहले किताब का मामला है, पहली दो सूरतों में अलहदा अलहदा मसला चल रहा था। तीसरे सबसे बड़ा हिस्सा इस सूरह मुबारका का वो है जो मुनाफिकीन से खिताब पर मुश्तमिल है, लेकिन वो अक्सर बेशतर लोग वहां बात समझ नहीं पाते, इसलिए कि वहां भी खिताब होता है या अय्युहल लजीना आमनू से। पूरे कुरान में कहीं या अय्युहल लजीना नाफकू नहीं आया, या अय्युहल काफिरून भी है, या अय्युहल लजीना कफरू भी है, या अय्युहल लजीना आमनू भी है, या अय्युहल लजीना नाफकू कहीं नहीं। इसलिए कि मुनाफिक भी कानूनन तो मुसलमान ही होते थे। तो असल में ये बड़ी गहरी नजर की जरूरत है कि ये पहचाना जाए कि यहां या अय्युहल लजीना आमनू मोमिनीन सादिकीन की तरफ रूह सखुन है या मुनाफिकीन की तरफ है। अगर ये फर्क न किया जाए तो बड़ी गलत फहमी हो जाती है बाज़ मकामात पर, मसलन सूरह तौबा के बाज़ मकामात हैं, या अय्युहल लजीना आमनू मा लकुम इज़ा क़ीला लकुम इन्फ़िरू फ़ी सबीलिल्लाहि इस्तक़ल्तुम मिनल अर्ध, अहले ईमान तुम्हें क्या हो गया, जब तुम्हें कहा जाता है अल्लाह की राह में निकलो तो तुम बोझल हो जाते हो, जमीन में धंसे जाते हो। तो इससे एक आम सुयजन पैदा हो सकता है कि शायद ये आम मुसलमानों का मसला था, या आम मुसलमानों का मसला नहीं था, ये मुनाफिकीन का मसला था। रूए सखुन वहां मुनाफिकीन की तरफ है, मोमिनीन सादिकीन तो हर वक्त इसके लिए आमादा रहते थे खुले दिल के साथ, कि वापस नहीं फेरा कोई फरमान जुनू का, तनहा नहीं लौटी कभी आवाज जरस की, वो तो तैयार हर वक्त। तो असल में ये देखना होता है कि किस आयत में रुख किस की तरफ है। इस एतबार से ये सूरह मुबारक का अहम तरीन है, लेकिन सूरह बकरा में तो पूरे में रफ्ज निफाक आया ही नहीं। ये हिकमत खुदाबंदी है कि इस मर्ज को पहले छुपा के रखा है कि अलामात तो बयान कर दी कि ये बीमारी है, ताकि जो भी मुतनब्बे हो जाए वो अपने इलाज की तरफ मुतवज्जे हो जाए। लेकिन ये कि जो लोग नहीं मुतवज्जे हुए, मालूम हुआ कि अब इनको थोड़ा सा नुमाया करना जरूरी है, बात उरिया करके करनी पड़ेगी, तो सूरह आल इमरान में एक दो जगह निफाक का लफ्ज आ गया। लेकिन यहां अब जो सबसे बड़ा मजमून है सूरह बकरा में वो मुनाफिकीन का है। यूं समझिए कि 176 जो इसकी आयात हैं, इसमें से 55 आयतें हैं कि जिनका जो मेरा तजिया है रूए सखुन है मोमिनीन सादिकीन की तरफ, सिर्फ 37 आयात हैं कि जिनमें खिताब है अहले किताब से, यहूद और नसारा से मुश्तरक तौर पर, और 84 आयात हैं जिनमें खिताब मुनाफिकीन से। लेकिन वही बात जो मैंने अर्ज की कि जहां भी उनसे बात होगी या अय्युहल लज़ीना आमनू के हवाले से होगी, इसलिए कि ईमान के दावेदार तो वो भी थे, मुनाफिक तो वही होता है कि जो दावा करता है ईमान का, चाहे वो शौरी तौर पर मुनाफिक हो चाहे गैर शौरी तौर पर मुनाफिक हो, लेकिन यह कि दावा ईमान तो उसमें मौजूद होगा। सूरह निसा और सूरह मायदा के माबेन एक फर्क नोट कर लीजिए। इंसानी तमद्दुन में सबसे बुनियादी चीज जो है वो है माशरा, और माशरे में औरत और मर्द का ताल्लुक, और नंबर दो जो माशरे में कुछ कमजोर तबकात होते हैं उनके लिहाज का ख्याल, उनके हुकूक का लिहाज करना। यह मजमून आपको मिलेगा सूरह निसा में। आयली कवानीन तफसील से आ चुके हैं सूरह बकरा में, जो रिश्ता जुड़ता है एक मर्द और औरत के माबेन इस निवाज का, जिससे कि फिर खानदान वजूद में आता है, तो वो जो सबसे बुनियादी यूनिट है माशरे का, उसकी जड़ बुनियाद का तो सारा तफसील से मामला आ चुका है सूरह बकरा में। सूरह आले इमरान इस एतबार से मुनफरिद है कि इसमें शरीयत के अहकाम नहीं है सिवाय उस एक हुक्म के जो सूद के बारे में आया है, ला ताकुलु रिबा अज़ाफ़ मुज़ाफ़ा, कोई और अहकाम शरीयत जो है उसमें नहीं है। लेकिन यहां अब आपको जो तमद्दुन की माशरती सतह के ऊपर खास तौर पर जो दबे हुए पिसे हुए तबकात थे उस माशरे में,
उनकी इमेंसिपेशन, उनको ऊपर उठाना, उनके हकूक की तरफ मुतवज्जे करना, यह आपको नजर आएगा। फिर इस माशरे के अंदर सेक्स का मामला, अगर सेक्सुअल एनार्की हो तो तबाही फैल जाएगी, तो उसमें इब्तदाई इकदामात जो हैं वो इस सूरत के अंदर आए हैं। सेक्स डिसिप्लिन कैसे इम्पोज करना है मुसलमानों, तुम्हें अपने माशरे के अंदर बेराह रवी से कैसे डील करना है। तो इस तरीके से तमद्दुन की जो बुनियादी जो मंजिल है उस पर गुफ्तगू हो रही है। सूरह मायदा में जाकर फिर जो तमद्दुन की बुलंदतरीन मंजिल है रियासत, और यह कि फिर आला सतह के ऊपर अदालती निजाम, चोरी डाका वगैरह का सद्देबाब, उसके लिए क्या हुदूद हैं, उसके लिए क्या ताज़ीरात हैं, ये भी आगे आएंगी। बाकी सूरह निसा में जैसे है वैसे ही सूरह मायदा में भी अहले किताब से भी आखिरी खिताब होगा। तो जैसा कि मैंने अर्ज किया था कि ये पहला ग्रुप जो है इसमें दो लड़ियां हैं, एक है ये शरीयत का ग्रुप है, शरीयत शुरू हो रही है, ब्लूप्रिंट उसका सूरह बकरा से, उसके तकमीली अहकाम सूरह मायदा में, और दूसरा इसमें खिताब है अहले किताब के साथ, वो भी तदरीजन बढ़कर आखिरी बातें वो है कि जो फिर सूरह मायदा में हमें मिलेंगी। बस इतनी तमहीद, और इसमें भी खासा वक्त सर्फ हो गया है। या अय्युहन नासु तक्कू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदतिन। अब देखिए माशरती मसाइल के ज़िमन में गुफ्तगू है, तो ऐसी बुनियादी बात से शुरू की है, ऐ लोगो अपने उस रब का तकवा इख्तियार कर लो जिसे जिसने तुम्हें एक जान से बनाया, वह खलक मिनहा ज़ौजहा, और उसी से उसका जोड़ा बनाया। यहां यह नोट करने वाली बात है कि यहां हजरत आदम का लफ्ज नहीं है कि आदम से उनका जोड़ा बनाया, बल्कि नफ्स से बनाया। इसमें वो बात पूरी तरीके से एकोमोडेट हो सकती है कि यहां मुराद क्या है, नौ, नौ एक है, जिनसे दो हैं, बकरा बकरी नौ एक है, जिन्स दो हैं, एक ही नौ से, उसी नौ से तुम्हारा जोड़ा बनाया। ह्यूमन बीइंग्स होमो सेपियंस, नौ एक है, स्पीशीज एक है, लेकिन उसके अंदर ही से वो सेक्सुअल डिफ्रेंसिएशन जो हुई है उसके हवाले से जोड़ा बना है। या अय्युह अन्नास तक्कू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदतिन व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्स मिन्हुमा। अब यहां पर मुराद है वही आदम और हव्वा, उन दोनों से फैला दिए जमीन में कसीर तादाद में मर्द और औरत, रिजालन कसीरम व निसा। यानी इस तमद्दुन इंसानी को अगर आप ट्रेस करेंगे, पीछे ले जाएंगे, तो इसकी कॉमन एक इसकी बिगिनिंग है, एक इंसानी जोड़ा आदम और हव्वा। इस रिश्ते में पूरी नौ इंसानी जो है रिश्ता अखुवत में मुंसलिक हो जाती है उस लेवल पर जाकर। एक है सगे बहन भाई, एक है दादा दादी पर जाकर कजिन्स मिल जाएंगे, परदादा परदादी पर जाकर और एक लंबा बस हल्का हो जाएगा, चलते जाइए तो आदम और हव्वा की नस्ल जो है वो जाकर आखिर बिल आखिर एक पेरेंट्स है, एक कपल है आदम और हव्वा। वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसालूना बिही वल अरहाम। और उस देखिए एक ही आयत में दूसरी मरतबा फिर तकवा का हुक्म, और तकवा इख्तियार करो उस अल्लाह का जिसका तुम एक दूसरे को वास्ता देते हो। आपको मालूम है कि दुनिया में फकीर भी मांगता है तो अल्लाह के नाम पर मांगता है, अल्लाह के वास्ते मांगता है, और अक्सर व बेशतर मामला जो तमद्दुनी होते हैं, घरेलू झगड़े हों, उनको भी जब निपटाना होता है तो आखिरकार कहना पड़ता है कि अल्लाह का नाम मानो और तुम ये बात छोड़ दो, अपनी इज्जत से बाज आ जाओ। तो जहां आखिरी अपील करनी है अल्लाह के हवाले से तो उसका तकवा इख्तियार करो, तो ये झगड़े हो गए नहीं, उसके अहकाम पर चलो। उसने सोसाइटी के मुख्तलिफ तबकात के हुकूक मुअय्यन कर दिए, मर्द के हुकूक, औरत के हुकूक, रब्बुल माल के हुकूक, आमिल के हुकूक, मुजारबत है तो एक वो है कि जिसका सरमाया है और एक वो है कि जो काम कर रहा है, दोनों के क्या हुकूक हैं, क्या इख्तियारात हैं, अगर उनकी पैरवी की जाए, उनकी पाबंदी की जाए तो झगड़ा नहीं होगा। वल अरहाम, और रहमी रिश्तों का लिहाज रखो। ये वो रहमी रिश्ता है जैसा कि मैंने बताया, वालदा पर जाकर बहन भाई एक हो गए, दादी पर जाकर एक और बड़ी तादाद में एक हो गए, ये रहमी रिश्ते हैं। लेकिन इन्हीं रहमी रिश्तों को फैलाते चले जाइए तो कुल बनी आदम और जितने भी बनात हव्वा है वो सब एक ही नस्ल से, एक ही बाप और एक ही मां की औलाद है। इन अल्लाह का अलैकुम रकीबा, यकीनन अल्लाह ताला तुम पर निगरान है। ये तकवा की रूह है। अगर ये ख्याल रहे कि मैं किसी की निगाह में हूं, कोई मुझे देख रहा है, मेरा हर अमल उसकी निगाह में है, छुपा हुआ नहीं है,
चाहे मैंने सब दरवाजे बंद कर दिए, खिड़कियां बंद कर दी और पर्दे लगा दिए, सब कुछ हो गया, लेकिन एक आंख से मैं नहीं छुप सकता। इन्नल्लाह कान अलैकुम रकीबा, अगर ये मुस्तहज़र रहे तो फिर तकवा होगा, फिर अल्लाह के हुक्म की पाबंदी की जाएगी। अब देखिए ये हिकमत नबूवत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस आयत को हुजूर ने खुतबे निकाह में शामिल किया, क्योंकि निकाह का मौका क्या होता है कि एक मर्द एक औरत के दरमियान फिर वही रिश्ता इज़दिवाज कायम हो रहा है। आदम का एक बेटा हव्वा की एक बेटी फिर उसी रिश्ते में मुंसलिक हो रहे हैं जिसमें कि आदम और हव्वा थे। जिस तरह उनसे नस्ल फैली है, अब इनसे आगे नस्ल बढ़ेगी। लेकिन यह कि इस पूरे माशरती मामले में, खानदानी मामलात में, आयली मामलात में, जैसे सूरह बकरा में हमने देखा कितनी मरत वत्तकुल्ला, तकवा नहीं होगा तो फिर खाली कानून जो है उसके अंदर वो तासीर नहीं हुआ करती। कानून को तो तख्ता मश्क भी बनाया जा सकता है। वला ततखिदु आयातिल्लाह हुज़ुवा, अल्लाह की आयात का ठट्टा ही ना बना दो कि कानून का तकाजा तो पूरा हो रहा है लेकिन उसकी जो रूह है वो बिल्कुल खत्म हो जाती है। वातुल यतामा अमवालहुम, और वो जो दबे हुए तबकात हैं उनमें से यतीम एक अहम तबका था, उनके कोई हुकूक नहीं थे, माल उनके हड़प कर लिए जाते थे, कमजोर थे। वातुल यतामा अमवालहुम वला ततबद्दुल खबीसा बित्तय्यिब, उनका माल जो है उसमें से अच्छा अच्छा माल ले लिया, बुरा उनको अपना बुरा माल उनमें शामिल कर दिया। उन्हें क्या पता चला, अगर अव्वल तो यह कि हड़प ही कर गए, नहीं तो बहुत मुत्तकी हुए तो चलिए तादाद पूरी कर दी, लेकिन यह कि उनका जो अच्छा माल था अपने तरफ ले लिया और रदी माल उधर लगा दिया। वला ताकुलू अमवालहुम इला अमवालिकुम, और उनके माल अपने मालों में शामिल करके हड़प ना करो। इन्नहु काना हुबन कबीरा, यकीनन ये बहुत बड़ा गुनाह, बहुत बड़े बवाल की बात है। वह इन खिफ तुम अल्लाह तुख्सतू फिल यतामा, और अगर तुम्हें अंदेशा हो कि तुम यतीम बच्चियों के बारे में इंसाफ नहीं कर सकोगे, यानी यतीम एक तो लड़का हुआ, चलिए उसकी एक जिंदगी है, एक खास हद को पहुंचने के बाद वो एक इंडिपेंडेंट लाइफ इख्तियार कर लेगा। यतीम लड़की का मामला ये होता था कि वो ये कि कोई वली है उससे उन्हें निकाह भी कर लिया लड़की से ताकि उसका माल भी कब्जे में आ जाए, और चूंकि यतीम है उसके पीछे उसके हुकूक के निगरदाश्त करने वाला कोई है ही नहीं, अगर माँ बाप हो तो जाहिर बात है कि फिर वो बच्ची के हुकूक के बारे में भी तो कुछ बात कर सकें, लिहाजा जिस तरह चाहें उस पर जुल्म करें, उनका कोई पुरसाने हाल नहीं। तो इसमें खास तौर पर कि यतीम एक तो है लड़का और एक लड़की यतीम। वातुल यतामा, इसे मुनकरीन सुन्नत ने, मुनकरीन हदीस ने इस आयत को मुख्तलिफ तरीके से वो ताबीर किया है, लेकिन वो मैं यहां इस वक्त बयान नहीं कर सकता। जो मफहूम मैं सही समझता हूं, जो सल्फ से चला आ रहा है, जो हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है, तो मैं वही बात बयान कर रहा हूं। यहां जो है दूसरी आयत में, ये तीसरी आयत में वो यतामा से मुराद है यतीम बच्चियां, यतीम खवातीन। वाइन खिफ्तुम अल्लाह तुख्सतु फिल यतामा फनकहू मा ताबा लकुम मिनन निसाए मसना व सुलासा व रुबा, तो फिर यह है कि तुम इन यतीम बच्चियों से निकाह मत करो, और तुम्हें जो पसंद हो, अगर जरूरत है दो दो तीन तीन चार चार की हद तक तुम्हें इजाजत है, निकाह कर सकते हो। तअद्दुद इस्तिवाज की यही आयत कुरान मजीद में, लेकिन यतीम बच्चियों के तुम वली बनकर कहीं और उनकी शादी करो ताकि उनके हुकूक के लिए पासवान बनकर तुम खड़े हो सको, वरना यह कि तुमने उन्हें अपने घरों में डाल लिया तो फिर उनके हुकूक का कौन होगा जो बासपुरस कर सके तुमसे। फ इन खिफ तुम अल्लाह तादिलू, अलबत्ता ये जो हमने आजादी दी है दो दो तीन तीन चार चार, इसकी एक शर्त है, और वो ये कि अगर दो शादियां हैं, तीन हैं, चार हैं, तो अदल हो। व इन खिफ तुम अल्लाह तादिलू, अगर तुम उनमें बराबरी ना कर सको ये अंदेशा हो, फवाहिदतन, तो फिर एक ही शादी करो, एक ही बीवी, इससे जायद नहीं। औ मामलकत अमानों को, मैं दूसरा खाता यह है, या जो तुम्हारी मिलके यमीन हो, जो लौंडियां हो, जो जंगों में गजवात में जो भी आती थी, वो एक अलहदा मामला है, उनकी तादाद के ऊपर कोई तायुन नहीं है, लेकिन फिर शादी एक होगी। अगर चेस में आगे चलकर बात आ जाएगी कि इस इंसाफ में कल्बी रुझान और मैलान शामिल नहीं है, जो चीज गिनती की हो सकती है, टाइम कितना गुजार रहे हो, किस बीवी के पास कितना, सब उसमें मसावात होनी चाहिए। नान नफका क्या दे रहे हो, कपड़े कैसे दे रहे हो, इन तमाम चीजों में जो काउंट हो सकती हैं, जो मादी चीजें हैं, जो देखी भाली जा सकती हैं, उसमें इंसाफ और अदल लाजिम है। अलबत्ता दिली रुझान और मैलान जिस पर कि इंसान को काबू नहीं होता, उसमें गरिफ्त नहीं है।
ذالک ادنا اللہ تعولو، یہ اس سے قریب تر ہے کہ تم ایک ہی طرف کو نہ جھک پڑو، کہ ایک ہی بس بیوی کی طرف سارا میلان ہے، رجحان ہے، اور جیسا کہ آگے آئے گا کہ دوسری جو ہے یا دوسری جو ہیں وہ معلق ہو کر رہ گئی ہیں کہ نہ وہ شوہروں والی ہیں اور نہ وہ آزاد ہیں کہ کہیں اور نکاح کریں۔ وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً، اور عورتوں کو ان کے مہر خوش دلی کے ساتھ دیا کرو، اس کو تاوان سمجھ کے نہ دیا کرو۔ یہ صدقات جو ہے صداق کی جمع ہے، اور صدقے کی جمع ہے صداقات، دال پر زبر ہو تو صدقے کی جمع، اور دال پر پیش ہے صدقات تو یہ صداق کی جمع ہے۔ فَإِن تِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا، پھر اگر وہ خود اپنی مرضی سے، اپنی رضا بندی سے اس میں سے کوئی چیز تمہیں دے دیں، تم نے مہر جو انہیں دیا تھا وہ تم نے ادا کر دیا، اب وہ تمہیں کوئی ہبہ کر رہی ہیں، تمہیں اس میں سے کوئی چیز جو ہے ہدیہ کر رہی ہیں، تحفہ دے رہی ہیں، تو کوئی حرج نہیں۔ فَقُلُوهُ هَنِيًّا مَرِيًّا، تو تم اسے استعمال میں لاؤ، کھاؤ رچتا پچتا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ ہو ان کی مرضی سے، زبردستی نہیں، جبر کر کے نہ لے لیا جائے۔ فَإِن تِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا، بالکل اپنی مرضی سے۔ وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا وَارْزُقُوهُمْ فِيهَا وَاكْسُوهُمْ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا۔ اب ایک معاشرے میں طبقہ ایسا بھی ہوتا ہے، سفہا، بچہ ہے ابھی، اس کو سمجھ نہیں ہے، یا آوارہ ہو گیا ہے، باپ مال بہت چھوڑ گیا ہے، اب وہ مال اڑا رہا ہے، تو یہاں پہ تصور دیا گیا کہ اس میں معاشرتی سطح پر روک تھام ہونی چاہیے، یہ نہیں کہ میرا مال میں جیسے خرچ کروں۔ تو اموالکم کہا گیا، یہ اصل میں ایک معاشرے کی ایک مشترک سی چیز ہے، مشترک بہبود کے لیے ہے، چاہے انفرادی ملکیت ہے لیکن پھر بھی اس معاشرے کی، اس کے اندر مشترک بہبود ہونی چاہیے۔ مت پکڑا دو نہ سمجھو کو یا بے وقوفوں کے اپنے مال، جن کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے دنیا کے گزران کا ذریعہ بنایا ہے۔ ورزقوہم فیہا، ہاں انہیں رزق دیتے رہو اس میں سے، وکسوہم، کھلاتے رہو پلاتے رہو، وقولوا لہم قولا معروفا، اور ان سے بات کیا کرو البتہ نرم، اچھے انداز میں۔ یہ اصول تھا جس کے تحت کہ برٹش انڈیا میں کورٹ آف وارز مقرر ہو جاتے تھے، کہ اگر کوئی بڑا جاگیردار ہے، کوئی نواب ہے، اور وہ فوت ہو گیا، اس کا بیٹا جو ہے آوارہ ہے، اور اس کی جو اندیشہ ہے کہ اسے کچھ اڑا دے گا، ختم کر دے گا، تو کورٹ آف وارز ہو جاتا تھا، حکومت جو ہے وہ اس کا چارج لے لیتی تھی، اس کے لیے سالانہ اس میں سے، اس کی آمدنی میں سے وظیفہ ہوتا تھا، اس میں اپنا خرچ کرے، لیکن یہ ہے کہ باقی چیزیں جمع رہتی تھی تاکہ یہ ان کی آئندہ نسل کے کام آ سکے۔ وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ، اور یتیموں کی دیکھ بھال کرتے رہو، جانچ پرکھ کرتے رہو، دیکھتے رہو کہ ان کے اندر کبھی شعور پیدا ہو گیا یا نہیں۔ فَإِنْ آنَسْتُم مِّنْهُمْ رُشْدًا، تو جب تم دیکھو ان میں کیا یہ باشعور ہو گئے ہیں، سمجھدار ہو گئے ہیں، فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ، تو ان کے اموال ان کے حوالے کر دو۔ وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا أَن يَكْبَرُوا، اور دیکھو اس مال کو کھانے کی کوشش نہ کرو، ہڑپ نہ کرو جلدی سے، کہ ایسا نہ ہو کہ بچے جوان ہو جائیں تو یہ مال تو دے ہی دینا ہے میں نے، تو اس سے پہلے پہلے جتنا بھی اس کو میں کھا جاؤں کھا لوں۔ وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ، اگر کوئی جو ولی ہے یتیم کا وہ غنی ہے، اللہ نے اسے خود دے رکھا ہے، کشائش ہے اس کے پاس، تو پھر اسے یتیم کے مال میں سے کچھ بھی لینے کا حق نہیں ہے، پھر اسے یتیم کے مال سے بچتے رہنا چاہیے۔ وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا، اور اگر کوئی خود تنگ دست ہے، محتاج ہے، اب ظاہر بات ہے وہ یتیم کی کچھ نگہداشت بھی کر رہا ہے، اس کا کچھ وقت بھی اس پہ صرف ہو رہا ہے، تو فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ، تو معروف طریقے سے، بھلے انداز میں، جو کہ معقول انداز ہو، اس میں سے اگر وہ یتیم کے مال میں سے کچھ کھا بھی لے تو کوئی حرج نہیں۔ اسلام کی تعلیم بڑی فطری ہے، اس کے اندر وہ بندشیں نہیں ہیں کہ جو ان نیچرل ہوں، جن پر عمل کرنا ناممکن ہو جائے۔ فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ، اور جب تم ان کے مال ان کے حوالے کر دو، فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ، تو گواہ بنا لو کہ یہ چیزیں تھیں جو آج کی تاریخ میں میری تحویل میں تھیں، آج تک میں نے ان کے حوالے کر دی۔ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا، باقی اللہ تعالیٰ کافی ہے حساب لینے کے لیے، یہ دنیا کا معاملہ ہے، اس کے لیے لکھت پڑھت شہادت، باقی اصل حساب تو تمہیں اللہ کے ہاں جا کے دینا ہے۔ لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِّمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ، مردوں کے لیے بھی حصہ ہے اس میں سے، کہ جو ترکہ چھوڑا ہو، جو وراثت چھوڑی ہو والدین نے اور رشتہ داروں نے۔ وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ، اور عورتوں کا بھی حصہ ہے اس میں سے،
जो वालिदैन की विरासत है जो उन्होंने तर्क किया है उनका तर्का है और रिश्तेदारों का। यहां पहली मर्तबा औरत को विरासत का हक दिया जा रहा है, वरना अरब के माशरे में औरत का कोई हक विरासत नहीं था। यहां पर फरमाया गया कि मिम्मा कल्ल मिन्हु औ कसुर, चाहे वो विरासत थोड़ी हो चाहे ज्यादा हो, कानून जो है अल्लाह का उसको उसके ऊपर पूरे तौर से नाफिज होना चाहिए। नसीबम मफरूजा, और ये हिस्सा है अल्लाह की तरफ से फर्ज किया गया। अब मैं आपको नोट कराऊंगा कितनी मरतबा यह ताकीद हो रही है इस कानून विरासत की, और आप अगर साथ ही देखते रहें कि कितनी धज्जियां इसकी बिखरती हैं हमारे माशरे के अंदर, कोई उसका लिहाज नहीं। और बड़ा जो हमारा खास तौर पर एक इलाका है कि जहां वैसे नमाज रोजा बहुत होता है, वो बेटियों को कोई विरासत में कोई हिस्सा देने के लिए वो किसी सूरत तैयार नहीं होते। शरीयत के कुछ चीजें जो हैं वो बहुत अहम हैं, और शरीयत की ये चीजें जो हैं किस कदर ताकीद के साथ आ रही हैं, ये कहते हैं ये रिवाज के तहत होगा। वाइदा हजर अल किस्मत उल कुर्बा, और जब विरासत की तरके की तकसीम हो रही हो तो अब अगर वहां कुछ कराबतदार भी आ जाए, वल यतामा यतीम भी आ जाए, वल मसाकीन कुछ मोहताज भी आ जाए, फरज़ुकूहुम मिन्हु वकूलू लहुम कौलन मारूफा, तो उन्हें भी कुछ दे दिला दो उसमें से, क्योंकि उस वक्त देख रहे हैं तकसीम हो रही है, वो बिल्कुल मोहताज हैं, तो एहसास महरूमियत जो है उसको किसी न किसी दर्जे में जो भी उसके अंदर कुछ उनकी बदावा हो सकता हो करो। वकूलू लहुम कौलन मारूफा, उनसे बात करो तो बड़े अच्छे अंदाज में, झिड़को नहीं कि हमारी विरासत तकसीम हो रही, तुम कौन आ गए यहां पर। वल यख्शल लज़ीना लौ तरकु मिन खल्फिहिम, डरते रहना चाहिए उन लोगों को कि अगर उन्होंने भी छोड़े होते अपने पीछे, ज़ुर्रियतन ज़िआफ़न, छोटे बच्चे अपनी नस्ल छोड़कर अगर वो गए होते और यतीम बच्चे होते उनके, खाफू अलैहिम, तो कैसे कैसे अंदेशे होने होते अपने उन बच्चों के बारे में। फलियत्तकुल्लाह, तो उन्हें चाहिए कि अल्लाह का तकवा इख्तियार करें कि ये यतीम जो इस वक्त आ गए ये भी किसी के बच्चे हैं, कोई इनका भी बाप था, इनके सर पर हाथ रखो। वल यकूलू कौलन सदीदा, और बड़ी साफ और सुथरी और सही और सही सही और हक पर मबनी बात करो। इन्ना लदीना याकुलून अमवाल अल्यतामा ज़ुल्मन, यकीनन वो लोग के जो यतीमों का माल हड़प करते हैं ना हक, इन्नमा याकुलून फी बुतूनिहिम नारा, वो अपने पेटों में भर रहे हैं आग, वसयस्लौन सईरा, अंदर की आग तो अपने पेटों में डाल रहे हैं और समूचे वो खुद आग में डाल दिए जाएंगे। तो गोया कि एक आग उनके अंदर होगी और एक जहन्नम की आग उनके बाहर होगी। ये 10 आयतें बड़ी जामे हैं, और जिस तरीके से कि सोसाइटी के जो पसमानदा तबकात थे एक एक का ख्याल करके जिस बारीक बीनी से हिकमत के साथ अहकाम दिए जा रहे हैं। अब इसके बाद जो रुकू है ये बड़ा मुख्तसर है, आयतें 4 हैं लेकिन एक क़यामत मुजमर है इनमें, ये एजाज है। 4 आयतों के अंदर इस्लाम का पूरा कानून विरासत जिसपे पूरी पूरी जिल्दें लिखी गई हैं, जामियत की इंतहा है। यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम, अल्लाह ताला तुम्हें वसीयत करता है तुम्हारी औलाद के बारे में। लिज़्ज़कर मिस्लु हज़्ज़िल उन्सैन, लड़के के लिए हिस्सा है 2 लड़कियों के बराबर। फ़इन कुन्ना निसान फ़ौक़स नतैन फ़लहुन्ना सुलुसा मा तरक, और अगर सिर्फ बेटियां ही बेटियां हों और 2 या 2 से ज़ायद हों तो उनको 2/3 में हिस्सा मिलेगा। वइन कानत वाहिदतन फ़लहा निस्फ़, और अगर एक ही बेटी है तो उसे आधा मिलेगा। दाई बात है, बेटा एक ही वारिस होगा तो पूरे का वारिस हो जाएगा, तो जब बेटी का हिस्सा बेटे से आधा है तो अगर एक ही बेटी है तो उसे आधी विरासत मिलेगी, आधी फिर और लोगों को जाएगी, वो एक अलग हिस्सा है मामला है। वले अब वैल कुल वाहिद मिन्हुम सुदुस मिम्मा तरका इन कान लहु वलद, अब ये विरासत में एक तो है नीचे विरासत बेटा बेटी, और एक है ऊपर वालिद वालिदैन, जब अब वो भी जिंदा है, फौत हुआ है कोई शख्स, उसके वालिदैन या वालिद या वालिदा दोनों में से कोई एक जिंदा है उनका भी हिस्सा है। वले अब वैल कुल वाहिद मिन्हुमा, उसके वालिदैन के लिए हर एक के लिए उनमें से 6ठा हिस्सा है उसके तरके में से, मिम्मा तरक इन कान लहू वलद, अगर उसकी औलाद है। एक शख्स लावलद बन गया है तो और बात होगी, औलाद है तो 6ठा 6ठा यानी 1/3 हिस्सा वालिदैन को चला गया, 2/3 जो है औलाद में तकसीम होगा। फ़इल्लम यकुन लहू वलद, और अगर उसकी औलाद है ही नहीं, लावलद फौत हो रहा है, वह वरसहु अबवाह हो और उसके वारिस उसके वालिदैन ही हैं, फले उम में ही सुलुस, तो मां को 1/3 और बाप को 2/3, वही वो मर्द का मां बाप ना से मर्द औरत से दुगना हो जाएगा। फ इनकान लहू इखवतुन,
और अगर उसके बहन भाई हो फल सुदुस बिम्बाद वसीयत यूसी ब्या उदैन, तो फिर मां का हिस्सा जो है वो फिर और कम हो जाएगा, छठा हिस्सा रह जाएगा सुल्स की बजाय, ताकि बाप की तरफ से तो फिर भाइयों को रिश्ते को विरासत जा सकेगी उसके। लेकिन साथ फरमा दिया बिम्बाद वसीयत यूसी ब्या उदैन, विरासत की तकसीम से पहले दो काम कर लेने होंगे कि अगर कोई वसीयत की है उस वसीयत को पूरा किया जाए, अगर कोई देन है जो फौत हुआ है उस पर कोई कर्ज है वो अदा किया जाए, फिर जो है विरासत अदा होगी। मिन बाद वसीयत यूसी बिहा उदैन, आबाओकुम व अबनाओकुम ला तदरून अय्युहुम अक्रबु लकुम नफअन, तुम्हारे बाप या तुम्हारे बेटे तुम नहीं जानते कि इनमें से कौन तुम्हारे लिए ज्यादा नाफे है, ज्यादा करीब है नफे के एतबार से। फरीजतम मिन अल्लाह, ये तुम अपनी अकलों को छोड़ो, अल्लाह की तरफ से यह फर्ज है। फरीजतम मिन अल्लाह, यानी आदमी समझे मेरे बूढ़े वालिदैन हैं, खामखा इनके लिए हिस्सा काय को रख दिया है, खा पी चुके जिंदगी गुजार चुके, विरासत तो मिलनी चाहिए औलाद को बेटा बेटी को, नहीं, अल्लाह का हुक्म मानो। आबाओकुम व अबनाओकुम ला तदरून अय्युहुम अक्रबु लकुम नफअन, फरीजतम मिन अल्लाह, इन अल्लाह कान अलीम हकीमा, यकीनन अल्लाह ताला अलीम और हकीम है, उसका कोई हुक्म इल्म और हिकमत से खाली नहीं। वलकुम लकुम निस्व मा तरक अज़वाजुकुम इन लम यकुल लहुन्न वलद, और तुम्हारा हिस्सा तुम्हारी बीवियों के तरके में से आधा है अगर उनके कोई औलाद ना हो। बीवी फौत हो रही है और उसके कोई औलाद नहीं है तो जो कुछ छोड़ रही है उसमें से निस्व जो है शौहर का हो जाएगा, बाकी निस्व जो है वो बीवी के भाइयों वगैरह को जाएगा, लेकिन शौहर का निस्व हो गया। फइन काना लहुन्न वलदुन, और अगर उसके औलाद है फलकुम रुबउ मिम्मा तरकना, फिर तुम्हारे लिए चौथाई हिस्सा होगा उसमें ये जो उसने छोड़ा है, बाकी तीन चौथाई उसकी औलाद में तकसीम हो जाएगी। मिम बाद वसीयत यूसीन बिहा उदैन, और ये भी होगा वसीयत की एग्जीक्यूशन के बाद और अगर कोई कर्ज है तो उसकी अदायगी के बाद। वलहुन रुबउ मिम्मा तरकतुम, और जो कुछ तुम छोड़ो, मर्द शौहर फौत हो गया है तो उसकी विरासत में से बीवियों का हिस्सा है चौथा। इन लम यकुल लकुम वलद, अगर तुम्हारे को औलाद नहीं है। फइन काना लकुम वलदुन, और अगर तुम्हारे औलाद है फलहुन सुमनु मिम्मा तरकतुम मिम बाद वसीयती यूसून बिहा उदैन, तो फिर तो उनके लिए आठवां हिस्सा है। अगर तुम्हारे लिए औलाद है तो तुम्हारी बीवी के लिए फिर आठवां हिस्सा है तुम्हारे तरके में से। मिम बाद वसीयत तूसून बिहा उदैन, उस वसीयत को तकमील के बाद जो तुमने की हो या कर्ज जो तुम्हारे जिम्मे हो अदा करने के बाद। वइन काना रजुलुन यूरसु कलाला, और अगर कोई शख्स जिसकी विरासत जो है तकसीम हो रही है कलाला था, और इमरातुन, या कोई औरत भी कलाला हो सकती है। ये कलाला कौन होती है? जिसके न तो वालिदैन हो न औलाद हो, मैयत है, फौतशुदा मर्द है या औरत है, तो जो ना तो है ऊपर वालिदैन में से कोई और ना कोई औलाद में से, वो उसको कलाला कहते हैं, बहन भाई है। अब बहन भाइयों में जो तकसीम होगी वो एक तकसीम तो वही है कि जो हकीकी और ऐनी और अल्लाती बहन भाइयों में होती है वो तो है उसी तरह जैसे कि औलाद की है, लेकिन यहां खास हुक्म दिया जा रहा है। अरबों में असल में तीन किस्म के बहन भाई होते थे, एक ऐनी वो है, बाप भी वही है मुश्तरक, मां भी वही है, जिन्हें हम हकीकी कहते हैं, हमारे यहां हकीकी भाई हकीकी बहन, यानी वालदैन दोनों मुश्तरक हैं। अल्लाती के बाप एक है और माएं जुदा हैं, लेकिन अरब में इनमें कोई फर्क नहीं था, वो भी हकीकी कहलाते थे। हुक्म जो है माशरे के अंदर उनके ऐनी और अल्लाती बहन भाइयों का एक ही था, कोई फर्क नहीं था। उनके यहां सोतीला वो कहलाता था कि मां एक हो बाप और हो। एक शख्स की औलाद थी, वो फौत हो गया, अब उसकी बीवी ने दूसरी शादी कर ली है, अब उससे भी औलाद है, तो मां तो एक है औलाद दो हैं, दो बाप से हैं, वो कहलाते हैं कि जो अखियाफी है। उनका हुक्म दे रहा है कि अगर कोई शख्स मरा है वो कलाला है, चाहे वो मर्द है या औरत है, वलहु अखुन औ उख्तुन, उसकी एक बहन है या एक भाई है, फलिकुल्ल वाहिद मिन्हुमा सुदुस, तो उनमें से हर एक के लिए छठा हिस्सा है। फइन कानु अक्सरा मिन ज़ालिक, और अगर वो इससे ज्यादा है, फहुम शुरका फिस सुदुस, फिर वो एक तिहाई में हिस्सेदार रहेंगे। मिन बाद वसीयत यूसा बिहा उदैन, यही दो शर्तें फिर हैं, उस वसीयत को एग्जीक्यूट करने के बाद जो की गई हो या कर्ज की अदायगी के बाद। गैर मुदार, और ये सारा काम ऐसे होना चाहिए कि किसी को जरर पहुंचाने की नीयत ना हो।
वसीयतम मिन अल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से ताकीद है। वल्लाहु अलीमुन हलीम, अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला कमाल हिल्म वाला है। उसके हिल्म पर धोखा न खाओ कि वो तुम्हें पकड़ नहीं रहा है। उसकी पकड़ जब आएगी तो इन बख्श रब्बे का लशदीद, फिर उसकी पकड़ बड़ी सख्त होगी। तिलका हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह के हुदूद हैं। वमन युतिअल्लाह व रसूलहू युदखिलहु जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा वो दाखिल करेगा उन्हें उन बागात में जिनके दामन में नदियां बहती होंगी। खालिदीन फीहा, जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे। वज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम, और यकीनन ये बहुत बड़ी कामयाबी है। वमन यासिल्लाह व रसूलहू व यतअद्दा हुदूदहू, और जो कोई नाफरमानी करे अल्लाह और उसके रसूल की और तजावुज़ करे उसकी हदूद से, युदखिलहु नारन खालिदन फीहा, उसको वो दाखिल करेगा आग में जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे। वलहू अज़ाब मोहीन, और उनके लिए अज़ाब मोहीन होगा, एहानत अमेज अज़ाब। अब जो मैंने अर्ज किया था सेक्स डिसिप्लिन, इस्लामी माशरे की अब तथहीर शुरू हो रही है। मक्के में तो जाहिर बात है मुसलमान जब तक थे तो गलबा वहां कुफार का था, अब यहां मदीने में अल्लाह ने मुसलमानों को वह हैसियत दी है कि अपने मामलात को संवारना शुरू करें। तो एक एक करके इन माशरती चीजों को और इन सोशल प्रॉब्लम्स को डील किया जा रहा है। अब अगर कोई सेक्सुअल एनार्की है, कोई बदकारी माशरे में है, क्या किया जाए, कैसे रोकथाम हो, उसके इब्तदाई अहकाम ये आ रहे हैं। इसके तकमीली अहकाम जो है वो सूरह नूर में आएंगे चलकर, ये तदरीजन, ये सूरह निसा, फिर है सूरह नूर अहज़ाब, फिर है सूरह नूर, और फिर है सूरह मायदा। अब अल्लाह ताला की हिकमत ये हुई कि सूरह नूर और सूरह अहज़ाब को काफी दूर आगे रखा है मुसफ में, और यहां पर सूरह निसा के बाद सूरह मायदा आ गई है, वरना सूरह निसा, फिर सूरह अहज़ाब, फिर सूरह नूर, और फिर सूरह मायदा है, तरतीब ये है। बाकी और भी मदनी सूरतें दरमियान में हैं, लेकिन ये चार बड़ी बड़ी सूरतें जो हैं जिनमें माशरती मसाइल जो हैं मुतफसील से आए हैं, वो उनकी तरतीब ये है। वल्लाती यातीन अल्फाहिशत मिन निसाइकुम, और वो औरतें तुम्हारी औरतों में से जो कोई किसी बेहयाई का इर्तिकाब करें, फस्तशहदु अलैहिन अरबाता मिनकुम, तो फिर गवाह बनाओ, गवाह लाओ उन पर तुम में से चार, अगर वो गवाही दें, फैन शहीदू, अगर गवाही दें कि हाँ इस औरत ने बदकारी की है, फाम से कुहन नफिल बुयूत, तो फिर उन औरतों को घरों में बंद कर दो, हत्ता यतवफा हुन्नल मौत, यहां तक कि मौत उनको ले जाए, यतवफा हुन्नल मौत, मौत उनको ले जाए, मौत उनका किस्सा पार करे, और यजअल अल्लाहु लहुन्न सबीला, या अल्लाह उनके लिए कोई और रास्ता निकाल दे। वो रास्ता निकालना है जो सजा की फिर बाद में निसाब आ गया कि अगर उसको फिर सजा दे दी जाए, हद जारी कर दी जाए, तो फिर आजाद हो जाएगी, लेकिन अभी इब्तदाई हुक्म है। यह मालूम होता है कि यह ऐसी लड़कियों का या औरतों का तस्करा है कि जो मुसलमानों में से थी, लेकिन उनका बदकारी का मामला किसी यहूदी से हो गया हो या किसी ऐसे शख्स से हो गया हो जो अभी मुसलमान नहीं है, तो यह उनका एक तरफा कि है वो कोई मुसलमान लड़की या खातून जिसका मामला है, लेकिन दूसरा जो पहलू है, दूसरा जो इस अमल का जो शरीक है, वो गैर मुस्लिम है। वल्लज़ैन यातियानहा मिनकुम, और अगर वो दोनों तुम्ही में से हो, मर्द भी और औरत भी, फ़आज़ूहुमा, तो उन दोनों को फिर अज़ियत दो, तकलीफ दो, उन्हें सजा दो। फ़इन ताबा व असलहा, फिर अगर वो तौबा कर लें और इस्लाह कर लें, फ़आरिज़ू अन्हुमा, तो उनको छोड़ दो। इन्नल्लाह काना तव्वाबर रहीमा, यकीनन अल्लाह ताला बहुत तौबा का कबूल फरमाने वाला और रहीम है। ये बिल्कुल इब्तदाई अहकाम है, इसीलिए इनकी वजाहत में तफसीरों में आपको बहुत से अकवाल मिल जाएंगे, इसलिए कि असल में तो ये फिर आखिर में जाकर ये सब मनसूख शुमार होंगे जबकि हुदूद आ गई पूरी की पूरी। जैसे कि वसीयत का वो हुक्म जो सूरह बकरा में आया था वो अब साकित हो गया जबकि कानून विरासत आ गया। अब वो आयत आई है कि जो बहुत बड़ी हिकमत की आयत है, जिसका हवाला इससे पहले भी मैंने कभी दिया है। इन नमत तौबतो अलल्लाह लिल्लज़ीन यामलून सूअ बिजहालतिन, अल्लाह के जिम्मे है तौबा कबूल करना ऐसे लोगों की जो कोई बुरा हरकत कर बैठते हैं जहालत और नादानी में। सुम्मा यतूबूना बिन करीब, फिर फौरन तौबा करते हैं, यानी अगर ईमान अंदर है तो किसी वक्त ऐसा तो हो गया कि कोई खारजी असरात इतने पोटेंट हो गए या नफ्स के अंदर हैजान ऐसा हो गया कि आदमी कंट्रोल नहीं कर सका, लेकिन जैसे ही उसके बाद होश में आएगा उस पर शदीद पछतावा शदीद नदामत तारी हो जाएगी। तो उसके लिए यह कि वो तौबा करे तो अल्लाह ताला उसकी तौबा कबूल फरमाएगा।
فَأُولَئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی توبہ قبول فرمائے گا. وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا, اللہ تعالیٰ علیم اور حکیم ہے. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ, ایسے لوگوں کا کوئی حق نہیں ہے توبہ کا کہ جو اپنی برائی حرکتیں کرتے رہیں, حرام خوریاں کرتے رہیں, زندگی بھر عیش لڑاتے رہیں. وَلِلَّذِينَ يَمُوتُونَ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ, یہاں تک کہ جب موت کا وقت آ جائے تو کہیں کہ اب میں توبہ کرتا ہوں, یہ توبہ نہیں ہے. وَلَلَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ, اسی پر قیاس کر لیجئے, جو مر بھی گئے کافر کفر کی حالت میں ان کی توبہ کا کوئی سوال ہی نہیں. اولئک اعتدنا لهم عذابا الیما, ایسے لوگوں کے لیے تو ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا, اے ایمان, تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ تم عورتوں کو زبردستی وراثت میں لے لو. یہ بھی اس عورتوں کے طبقے پر جو سرسری ظلم ہوتا تھا, کیونکہ پالیگیمی عام تھی, ایک شخص ہے فوت ہوا ہے, چار ہیں, پانچ بیویاں ہیں. اب فرض کیجئے کہ جو بیٹا ہے بڑا, جو وارث بن گیا ہے, اب باقی اس کی حقیقی ماں تو ایک ہی ہے, باقی سوتیلی مائیں, وہ ان کو وراثت میں لے لیتا تھا کہ میرے قبضے میں رہیں گی یہ, بلکہ ان سے شادیاں بھی کر لیتے تھے, بغیر شادی اپنے گھروں میں ڈالے رکھتے تھے, یا پھر یہ کہ اختیار اپنے ہاتھ میں رکھ کر ان کی شادی کہیں کرتے تھے تو خود مہر لیتے تھے, اس طرح کے معاملات کرتے تھے عورتوں کے ساتھ, یہ ظلم ہوتے تھے. یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا, اہل ایمان, تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ تم عورتوں کے وارث بن بیٹھو زبردستی. ولا تعذلوهن لتذهبوا ببعض ما آتیتموهن, اور نہ تمہارے لیے یہ جائز ہے کہ تم ان کا راستہ روکو, روک کے رکھو انہیں, تاکہ تم واپس لے لو ان سے جو کچھ کہ تم نے انہیں دیا ہے. اب نکاح کیا تھا اس وقت تو بڑے چاؤ تھے اور لاڈ تھے اور کیا کیا دے دیا تھا, اور اب جو ہے اس سے وہ واپس ہتھیانے کے لیے طرح طرح کے ہتھکنڈے استعمال ہو رہے ہیں, انہیں تنگ کیا جا رہا ہے, ٹارچر کیا جا رہا ہے, ذہنی طور پر تکلیف پہنچائی جا رہی ہے. الا یاتینا بفاحشت مبینہ, ہاں اگر کسی سے صریح جو ہے حرام کاری کا فعل سرزد ہو گیا, اس پر کچھ زیادتی کی جائے, اسے کچھ سزا دی جائے, جیسے کہ اوپر آ چکا ہے فاعذوهما, اس وقت تو اجازت ہے. اس کے بغیر جو ہے کسی کے اوپر زیادتی کرنا, خاص طور پر اگر نیت یہ ہے کہ میں اسے اپنا مہر واپس لے لوں. وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, دیکھو عورتوں کے ساتھ معاشرت اختیار کرو, رہو سہو معروف طریقے پر, بھلے طریقے پر, اچھے طریقے پر, نیکی اور راستی کے ساتھ. فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا, تو اور اگر تمہیں کسی وجہ سے اب وہ ناپسند ہو گئی ہے, انہیں پسند نہیں کرتے تم, تو ہو سکتا ہے کہ کسی شے کو تم ناپسند کرو, درا حال ہے کہ اللہ نے اسی میں تمہارے لیے خیر کثیر رکھ دیا. پتہ نہیں ایک عورت جو ہے کسی ایک اعتبار سے آپ کے دل سے اتر گئی ہے, طبیعت کا میلان نہیں رہا ہے, اس میں اور کون کون سی خوبیاں ہیں, کس اعتبار سے آپ کے لیے وہ خیر کا ذریعہ بنتی ہے, تو اللہ کے حوالے کرو اس معاملے کو, لیکن ان کے ساتھ رکھو معاشرت صحیح, ان کے حقوق ادا کرتے ہوئے. ہاں اگر معاملہ ایسا ہو گیا ہے کہ ساتھ رہنا ممکن نہیں ہے, تو طلاق کا راستہ کھلا ہے, شریعت اسلامی نے اس میں کوئی تنگی نہیں رکھی ہے, یہ کرسچینٹی کی طرح کا کوئی غیر معقول نظام نہیں ہے کہ طلاق ہو ہی نہیں سکتی, وہاں یہ کہ طلاق کا راستہ کھلا ہے. وَإِنْ أَرَدْتُمْ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ, اور اگر تم نے فیصلہ ہی کر لیا ہو کہ ایک بیوی کی جگہ کوئی دوسری بیوی لانی ہے, وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا, اور ان میں سے کسی ایک کو تم نے ڈھیروں مال دیا ہو, فلا تاخذوه منه شيئا, فلا تاخذوه منه شيئا, اس میں سے کوئی شے واپس نہیں لے سکتے, جو مہر دیا تھا وہ ان کا ہے, اب اس میں سے کچھ واپس نہیں لے سکتے. اتاخذونه بهتانا واثما مبینا, کیا تم لوگے وہ مہر واپس ان سے ناحق اور صریح گناہ کے طور پر. وکیف تاخذونه, کچھ عقل کے ناخن لو, کچھ شعور اور کچھ شرافت کا ثبوت دو, کیسے ان سے وہ مال تم واپس لینا چاہتے ہو. وقد افزا بعضكم الى بعض, جبکہ تم ایک دوسرے سے مل چکے ہو, تمہارے مابین انتہائی قریبی رشتہ جو بھی ہو سکتا ہے دنیا کا وہ قائم ہو چکا ہے. وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا, اور وہ تم سے بہت گہرا قول و قرار لے چکی تھی. اب قول و قرار ہوتا ہے نکاح کے وقت, اس میں ذمہ داری لیتا ہے مرد, کوئی ایک وہ بھی ایک کانٹریکٹ ہے. وَلَا تَنكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُم مِّنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ, اور جو تمہاری والد, جو تمہارے آبا نے, تمہارے باپوں نے جن سے نکاح کیا ہو, ان سے تم نکاح مت کرو. جو میں نے کہا تھا نا کہ جو سوتیلی مائیں ہوتی تھیں ان کو وہ اپنے نکاح کر کے گھر میں ڈال لیا, یا بغیر نکاح کے ڈال لیا. یہ نکاح
वहां भी उस माशरे में भी इसको कहते थे निकाह मक्त, बहुत ही बुरा निकाह है। फितरत इंसानी तो इबा करती है, लेकिन रिवाज उनका था। यहां कुरान मजीद ने आकर उसका जो है सख्ती के साथ सद्देबाब किया। वला तनकहू मा नकह आबाउकुम, जिन औरतों से निकाह किया हो तुम्हारे बापों ने उनसे निकाह न करो, मिन निसा इल्ला मा कद सलफ, सिवाय इसके जो हो चुका, इन्नहू काना फाहिशतन व मक्ता, यकीनन ये बड़ी बेहयाई की बात है और अल्लाह ताला के गजब को भड़काने वाली है। वसा सबीला, और बहुत ही बुरा रास्ता है। अब ये तवील आयत आ रही है जिसमें मुहर्रमात अब्दिया का बयान है कि किन रिश्तों में निकाह का मामला नहीं हो सकता, एक मर्द किन किन अपनी ख्वातीन रिश्तेदारों से शादी नहीं कर सकता। हुर्रमत अलैकुम उम्महातुकुम, हराम कर दी गई तुम पर तुम्हारी माएं, नंबर एक। व बनातुकुम, तुम्हारी बेटियां। व अखवातुकुम, और तुम्हारी बहनें। व अम्मातुकुम, और तुम्हारी फूफियां। व खालातुकुम, और तुम्हारी खालाएं। व बनातुल अख, और भाई की बेटियां यानी भतीजियां। व बनातुल उख्त, और बहन की बेटियां यानी भांजियां। वह उम्महातुकुम अल्लाती अर्ज़ानकुम, और तुम्हारी वो माएं जिन्होंने तुम्हें दूध पिलाया है। वह अखवातुकुम मिन रज़ाअत, और तुम्हारी दूध पिलाने वालियों की बेटियां कि जो तुम्हारे अब बहन बन गई हैं रज़ाई। वह उम्महातु निसाएकुम, और तुम्हारी बीवियों की माएं यानी सास जिनको हम कहते हैं खुशदामन। व रबाइकुम अल्लाती फी हुजूरकुम, और अगर वो जो रबीबा हों जो तुम्हारे यहां पली बढ़ी हों। मिन निसाएकुम अल्लाती दखल तुम बेहन, रबीबा या रबीब उसको कहते हैं कि एक औरत के पहले को औलाद थी, आपने उनसे शादी की है तो वो औलाद भी साथ ले आई है, अब वो आपकी बेटे बेटियां ही हो गई आपकी, लेकिन वो आपके हकीकी बेटे बेटियां नहीं, रबीब कहलाते हैं, रबीब और रबीबा। तो वो रबीब और रबीबा भी हराम है अगर उस जो माँ है उसके साथ मुकारबत की हो, अगर उसके साथ ताल्लुक ज़नोशय हुआ है तो फिर वो रबीबा जो है बच्ची जो आई थी उसके साथ वो भी हराम हो गई। लेकिन अगर किसी वजह से बगैर उसके कि उनके साथ कोई जिनसी ताल्लुक हो तलाक हो जाए तो फिर उस रबीबा के साथ निकाह हो सकता है। व रबाइब कुमल्लाती फी हुजूरकुम मिन निसाएकुम अल्लाती दखल तुम बिहिन्ना, जिनसे तुमने सोबत की हो उनकी जो बेटियां हैं साबिका शौहरों से वो हराम है। फैलम तकूनू दखल तुम बिहिन्ना, और अगर तुमने उनसे सोबत न की हो, फला जुना अलैकुम, तो फिर कोई हर्ज नहीं है। वह हलायलो अबनाएकुम, और तुम्हारे बेटों की औरतें यानी बेटों की बीवियां बहू जिनको हम कहते हैं तुम्हारी बहुएं। अल्लज़ीन मिन असलाबिकुम, लेकिन बेटे वो जो तुम्हारे अपने सुल्ब से हो, अपने सुल्बी बेटे, मुंह बोले बेटे का मामला नहीं है। वह अंतजमाऊ बैनल उख्तैन, और इस भी ये भी तुम पर हराम किया गया हमेशा के लिए कि बैक वक्त दो बहनों को जमा करो एक निकाह में। इल्ला मा का सलफ, सिवाय उसके कि जो हो चुका। इन अल्लाह कान गफूर रहीमा, यकीनन अल्लाह गफूर रहीम, जो हो गया हो गया, पहले का उसको तो गड़े मुर्दे उखाड़े नहीं जा सकते, लेकिन आइंदा के लिए यह मुहर्रमात अबदिया है। इसमें हुजूर ने इजाफा किया है कि दो बहनों को भी एक वक्त निकाह में नहीं रख सकते, इसी तरह खाला भांजी को भी निकाह में नहीं रख सकते और फूफी भतीजी को भी निकाह में नहीं रख सकते। ये मुहर्रमात अबदिया हैं कि जिनके साथ किसी हाल में किसी वक्त शादी नहीं हो सकती। अब है वो मुहर्रमात जो आरजी हैं। वल मोहसनात मिन निसा, वो औरतें जो किसी और के निकाह में हैं। अब ये इस वजह से कि वो उसके निकाह में है आप पर हराम है। हां अगर वो तलाक दे दे फिर आप शादी कर सकेंगे उससे, लेकिन ये कि उसके ऊपर जो हुर्मत है उसकी, वो हुर्मत अबदी इस नौ की नहीं है जो इस आयत में जो बयानात हुई, बल्कि ये कि वो तो किसी और के निकाह में होने की। मोहसनात हिस्न कहते हैं किले को, जो किले में है, पहले ही एक खानदान के किले के अंदर है वो, और शौहर वालियां हैं। इल्ला मा मलकत अमानुकुम, सिवाय ये कि उनमें से कोई तुम्हारे यहां कनीज बनकर आ जाए। अब जाहिर बातें जंग हुई है, वो औरतें जो है मुश्रिक मर्दों की बीवियां हैं, वो लौंडियां बनकर आ गई हैं, तो अगरचे वो बीवियां हैं मुश्रिकों की, मोहसनात हैं इस मानी में, लेकिन वो लौंडी की हैसियत से आपके लिए जायज होंगी। किताब अल्लाह अलैकुम, ये अल्लाह का की किताब है, हुक्म है, फर्ज है तुम्हारे ऊपर। वअलैकुम मा वराज़ा अलैकुम, अब इसके अलावा तुम्हारे लिए तमाम औरतें हलाल हैं। तो आपने देखा कि कितनी थोड़ी सी तादाद में औरतें हुई कि जिनसे निकाह हराम हुआ, बाकी कसीर तादाद। यानी मुबाहात का दायरा बहुत वसी है, मुहर्रमात का दायरा बहुत महदूद है। अंतबतगू बे अमवालेकुम, लेकिन यह कि उसके लिए निकाह होगा मेहर देकर, अमवाल के साथ तुम उसमें निकाह करो। मोहसिनीन, नियत हो घर में बसाने की, किले में लाने की, गैरा मुसाफिहीन,
सिर्फ मस्ती निकालने की नहीं, यानी ये जो है इसको एक खेल और हॉबी न बना लो, घर में आबाद करने की नीयत हो उससे शादी की जाए। फमस्तमतातुम बिही मिन्हुन्ना फातुहुन्ना उजूरहुन्ना, तो जो भी तुमने उनसे इस्तेफादा किया है तो उन्हें उनके मेहर जो है मुकरर हुए हैं फरीजतन वो दो। वला जुनाह अलैकुम फीमा तरादा तुम बिही मिन बादिल फरीजा, और इसमें कोई हर्ज नहीं है कि किसी मेहर के मुकरर होने के बाद अगर बाहमी रजामंदी से उसमें कोई कमी बेशी हो जाए। इन्नल्लाह कान अलीमन हकीमा, यकीनन अल्लाह ताला अलीम है और हकीम है। वमन लम यस्तते मिनकुम तौलन अन यनकिहल मुहसनातिल मोमिनात, और जो कोई तुम में से इतनी इस्तेआत न रखता हो, मकदरत न रखता हो कि मोमिन मोहसना औरतों से शादी कर सके। अब मोहसन दो मानी में आता है, एक खानदानी लड़की, शरीफ लड़की, खानदानी आजाद घराने की, कि उसे घर का किला हासिल है, और एक शादीशुदा औरत के जो एक शौहर के किले के अंदर है, एक है खानदान का किला, खानदान की प्रोटेक्शन हासिल है, सपोर्ट हासिल है, तो वो औरत जो है वो मोहसना है। इसी तरह वो औरत के जो शौहर के घर में है, एक किले में है, उसके घर में है, उसकी हिफाजत में है, वो भी मोहसना है। पहले था वो दूसरी मानी में, यानी शादीशुदा, यहां मुराद है शरीफ जादियां आजाद मुसलमान औरतें। अब जाहिर बात है आजाद मुसलमान औरतों का तो मेहर अदा करना पड़ेगा, इस हवाले से अब कोई बेचारा मुफलिस है नहीं दे सकता है तो क्या करे। वमन लम यस्तते मिनकुम तौलन अन यनकिहल मुहसनातिल मोमिनात फमिम्मा मलकत अयमानुकुम, तो जो लौनियां हैं उनसे निकाह कर लो। मिन फतयातिकुमुल मोमिनात, जो तुम्हारी मोमिन जो लौनियां हूं। फान के वल्लाहु आलम बिमा ईमानिकुम, बाकी ये कि कौन मोमिन है और नहीं है ये अल्लाह बेहतर जानता है। मुराद ये है कि जो भी कानूनी एतबार से मुसलमान है, जिसके तुम एक दूसरे को मुसलमान समझते हो, बाज़ुकुम मिन बाज़, तुम सब एक दूसरे ही में से हो। फअनकिहू हुन्ना बिइज़्नि अहलिहिन्ना, तो उनसे तुम निकाह करो उनके मालिकों की इजाजत से। अब जाहिर बात है वो लौंडी है जैद की, तो जैद उससे जिनसी ताल्लुक कायम कर सकता है, लेकिन यहां अब एक शख्स उससे इजाजत ले रहा है कि मैं आपकी उस लौंडी से निकाह करना चाहता हूं। अगर इजाजत दे दी अब जैद का ताल्लुक मुनक़ते हो जाएगा, अब वो उस लौंडी उसकी इस एतबार से उसके काम में नहीं आ सकती, बल्कि वो अब मनकुआ हो जाएगी एक मुसलमान की। इसलिए बेइज्न अहले हिन्ना, और इसमें पेश नजर रखिए कि एक माशरा था, बिलफेल ये शक्लें थी, ये नहीं कहा जा रहा ये शक्लें पैदा करो। असल बात क्या है कि जो माशरा था जिसमें कि कुरान ने इस्लाह का अमल शुरू किया है, तो उसमें क्या क्या सूरत हाल थी, किस किस एतबार से उसमें बेहतरी पैदा की गई तदरीजन। फन के हुन्ना बेइज्नि अहलिहिन्ना वआतूहुन्ना उजूरहुन्ना बिलमारूफ, उन्हें भी उनके जो मेहर हैं थोड़े होंगे वो दो, मारूफ तरीके पर दो। मुहसनातिन गैर मुसाफिहातिन, उनसे भी जो ताल्लुक है ये निकाह का होगा तो नीयत होनी चाहिए घर में बसाने की, महज मस्ती निकालने की और शहवत रानी की वो नीयत ना हो। वला मुत्तखिज़ात अख़दान, और ना ही कोई चोरी छुपी की दोस्तियां और यारियां हों, ये नहीं, खुल्लम खुल्ला निकाह हो, मालूम हो कि फलां की लौड़ी है। जैसे हजरत सुमैया रजी अल्लाह ताला अन्हा, ये अबू जहल का चचा था, एक शरीफ इंसान था, उसकी लौंडी थी। फिर जब ये यासिर आए हैं यमन से और आबाद हुए मक्के में, तो उन्होंने उसके अबू जहल के चचा से इजाजत लेकर और उनकी लौंडी सुमैया से शादी की है। उनसे फिर हजरत अम्मार हुए, अम्मार इबन यासिर, और अम्मार की वालदा सुमैया रजी अल्लाह ताला अन्हा, ये तीन का एक कुनबा था। वो शरीफ आदमी मर गया तो फिर अबू जहल जो है उसको इख्तियार हो गया इन पर, उसने फिर जो प्रोसिक्यूट किया है वो आपको मालूम है। इस खानदान को बदतरीन जो इजाएं दी गई हैं वो इस खानदान को दी गई। फैजा हुसैनना, फिर जब वो कैद निकाह में आ जाए, फैन तैना बेफाहिशतिन, फिर अगर वो कोई गलत काम करें, अगर कोई वो जो है बेहयाई का काम करें, फालहिन्ना निसफ मानल मोहसनात, तो उन्हें आधी सजा दी जाएगी उसकी कि जो शादी शुदों को दी जाएगी। अब ये जो है चूंकि इब्तदाई अहकाम हैं, अभी तक तो रजम का हुक्म आया ही नहीं है, अभी तक सौकोड़ों का हुक्म भी नहीं आया है, अभी तो ये था आजूहुमा, तो कोई भी उन्होंने अपना तरीका मुकर्र कर लिया है कि इतना कुछ हम मारेंगे, तो उसमें अलबत्ता जेहन में रखा जाए कि उसमें यह है कि जो ये लौंडी है मनकूहा, उसको अगर सजा देनी है किसी इसी तरह के जुर्म की, तो उसकी सजा भी आधी होगी। इसलिए कि एक शरीफ खानदान की औरत जिसे प्रोटेक्शन हासिल हो उसका मामला और है, और एक इस बेचारी गरीब यानी उसका लौंडी का मामला और है। ज़ालिका लिमन खशियल आना था मिनकुम,
یہ رعایت بھی کہ مسلمان لونڈیوں سے نکاح کر لو، یہ بھی تمہارے لیے، تم میں سے ان لوگوں کے لیے ہے کہ جنہیں اندیشہ ہو فتنے میں پڑنے کا، جو اپنی شہوت اور جنسی جذبے کو روک نہ سکتے ہو، کہ اگر ان کے لیے نکاح کی کوئی شکل نہیں بنتی ہے تو ہو نہ جائے کہ کہیں کسی غلط کام میں وہ ملوث ہو جائیں، ورنہ یہ کہ وان تصبرو، اگر تم صبر کرو تو، چونکہ عام طور پر جو باندیاں تھیں ان کا کردار اونچا نہیں تھا اس معاشرے میں، تو بہتر یہ ہے کہ ان سے نکاح کرنے سے تم بچو اور تعفف کرو، اس میں بہتری ہے. وان تصبرو خیر لکم، اور اگر تم صبر کرو تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے. واللہ غفور الرحیم، اللہ غفور الرحیم ہے. یرید اللہ لیبین لکم، اب یہ چونکہ کچھ احکام آ رہے ہیں تو ایک فلسفے کی باتیں آ رہی ہیں. اب چند بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ احکام کو انسان اپنے اوپر بوجھ سمجھنے لگتا ہے، یہ کرو یہ نہ کرو، یہ کرو یہ نہ کرو، تو آدمی کی طبیعت ہے، فطرت ہے، یہ بات سے محسوس کرتا ہے. بلکہ عیسائی تو، میں نے ایک مرتبہ 1970 میں تقریر سنی تھی، کرسمس گزاری تھی لندن میں، تو انہوں نے کہا تھا کہ شریعت لعنت ہے. خب ایک انسان کو یہ آرام ہے، یہ آرام ہے، یہ آرام ہے، رک نہیں سکا ہے، اب دل اس کا میلا ہو جائے گا، گلٹی کانشنس ہو جائے گا، گلٹی کانشنس سے اس کے اندر جو ہے وہ نیگیٹو سائیکالوجی ڈیولپ ہونی شروع ہو جائے گی. یہ ساری گندگی کہاں سے پیدا ہوئی؟ کہ آپ نے حرام حلال کا فلسفہ چھیڑ، سب حلال کرو چھٹی ہو جائے گی. تو ایسے ایسے فلسفے بھی دنیا میں ہیں، اور یہ میں نے تقریر سنی 1970 میں لندن میں کرسمس کے دنوں میں. یرید اللہ لیبین لکم، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تمہارے لیے ان چیزوں کو واضح کر دے. ویہدیکم سنن الذین من قبلکم، اور تمہیں ہدایت دے ان راستوں کی کہ جو تم سے پہلے کے لوگوں کے تھے. ویتوب علیکم، اب اس میں دونوں طرف جائے گا، پہلے کے نیکوکار بھی تھے، پہلوں کے بدکار بھی تھے. نیکوکاروں کا راستہ تم اختیار کرو، صراط الذین انعمت علیہم، اور دوسرے راستوں سے تم بچ سکو. ویتوب علیہم، علیکم، اللہ چاہتا ہے تمہارے اوپر، تم پر تو عنایت فرمائے. واللہ علیم الحکیم، اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا، کمال حکمت والا ہے. واللہ یرید ان یتوب علیکم، دوبارہ پھر وہی اللہ چاہتا ہے تم پر مہربانی فرمائے. ویرید الذین یتبعون الشہوات، اور وہ لوگ کہ جو شہوات کی پیروی کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں ان تمیلوا میلا عظیما، کہ تم تو ایک طرف غلط راستے سے دور تک تمہارا جو ہے رجحان ہو جائے اور ادھر ہی تم بھٹکتے چلے جاؤ. آج جو بھی ہے عورت کی آزادی کی بنیاد پر، ایمینسیپیشن کی بنیاد پر، یہ ساری چیزیں جو ہو رہا ہے، ویمن لب ہے، یہ سب کا سب در حقیقت ان حدود اور قیود کو توڑ کر اور سارا یہ جنسی جو ہے انارکی پھیلانے کا ایک سازش ہے جو دنیا میں چل رہی ہے. یرید اللہ ان یخفف عنکم، تم یہ نہ سمجھو کہ بوجھ ڈال رہا ہے اللہ تم پر، اللہ تم پر تخفیف چاہتا ہے. جب تم ان چیزوں پر عمل نہیں کرو گے، معاشرے میں بدگمانیاں پھیلیں گی، فساد ہوگا، گندگیاں ہوں گی، جھگڑے ہوں گے، بدگمانیاں ہوں گی، یہ سارا کچھ ہوگا، تو اللہ تو تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے. وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا، اور انسان پیدا کیا گیا ہے کمزور، اس کے اندر کمزوری کے پہلو بھی ہیں. جہاں بہت اونچا پہلو ہے، روح ربانی پھونکی گئی ہے، وہاں یہ نفس بھی تو اس کے اندر ہے، اور اس کے اندر جو ہے ضعف کے پہلو موجود ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اہل ایمان اپنے مال آپس میں باطل طریقے سے ہڑپ نہ کرو. الا ان تکون تجارتا عن تراض، سوائے اس کے کہ تجارت ہو تراضم منکم، تمہاری باہمی رضامندی سے. یہ جوتا ہے 200 روپے کا ہے، آپ کو منظور ہے، 200 دیجئے، جوتا لے لیجئے، یہ آپ کی باہمی رضامندی سے سودا ہے، وہ ہو گیا. لیکن یہ کہ اس سیدھے سادے اور صحیح اور طریقے پر، ایک ظاہر بات ہے کچھ نہ کچھ تو آپ نے نفع اس میں سے کمایا ہے، آپ نے محنت کی ہے، کہیں سے لائے ہیں، سٹور کیا ہے، دکان کا کرایہ دیا ہے، لیکن اس کو وہ گرج نہیں کرے گا. لیکن جھوٹ بول رہے ہیں، خدا کی قسم کھا رہے ہیں کہ میں نے تو اتنے کر لیا، اب یہ ہو گیا، تم آپ نے اپنی ساری محنت بھی ضائع کی اور آپ نے حرام کما لیا، اور یا کوئی اور طریقے ہیں، مال ہڑپ کر رہے ہیں، دھوکہ دے رہے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم ولا تقتلوا انفسکم، اور نہ اپنے آپ کو قتل کرو، یعنی ایک دوسرے کو قتل کرو. تمدن کی جڑ دو چیزوں پر ہے، احترام جان، احترام مال. میرے لیے آپ کا مال محترم ہے، آپ کی جان محترم ہے، میں اسے کوئی غدر نہ پہنچاؤں. آپ کے لیے میرا مال، میری جان، میرا جسم محترم ہے، اسے کوئی غدر نہ پہنچائے. اگر تو یہ جنٹلمین اگریمنٹ ہمارا چلتا ہے، تب تو ہم ایک معاشرے میں رہ سکتے ہیں، ایک ملک میں رہ سکتے ہیں، اور اس میں اطمینان ہوگا، سکون ہوگا، چین ہوگا. اور جہاں یہ دونوں احترام ختم ہو گئے، جان کا نہ مال کا، تو ظاہر بات ہے کہ پھر وہاں سکون کہاں سے آئے گا، اطمینان کہاں سے آئے گا، چین کہاں سے آئے گا. ولا تقتلوا انفسکم ان اللہ کان بکم رحیما، یقیناً اللہ تعالی تم پر بہت ہی مہربان ہے. و
وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا, اور جو کوئی بھی یہ کام کرے گا, دو کام, چوری اور دھوکا اور قتل نفس, ظلمن اور عدوانن, تعدی کے ساتھ, ظلم کے ساتھ, فسوف نسلی ہے نارا, تو اسے تو ہم جھونک دیں گے آگ میں. وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا, اور یہ چیز اللہ پر بہت آسان ہے. یہ نہ سمجھنا کہ کیا اللہ تعالیٰ تمام نوع انسانی کو جہنم میں جھونک دے گا, یہ اللہ کے لیے بہت آسان ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.